लल्लन जी, जी। एक बिहारी युवा होने के नाते आप बिहार की राजनीति को कैसे देखते हैं? देखिए सर, बिहार में राजनीति हमारा फ़ेवरेट स्पॉट है। अच्छा। जी, जैसे बंगाल का फुटबॉल है, हुँ, महाराष्ट्र का क्रिकेट है, उसी की तरह से बिहार का मुर्गा भात फ़ेवरेट है। मतलब? जैसे ही चुनाव शुरू होता है, हुँ, हम सभी पार्टियों से ले लेते हैं दारू हुँ, और मुर्गा। अब मतलब? वो दारू पिला देते हैं मुर्गा को। अब मुर्गा वो दारू पी के देने लगता है अंडे और वो अंडे बेच के हम हो जाते हैं अमीर। मुर्गा अंडे नहीं देता, मुर्गी देती है। वो दारू पिया है सर, उसको कैसे याद कि वो मुर्गी है कि मुर्गा है? वो तो अंडे देगा। इसमें राजनीति क्या थी? सर, इसमें राजनीति ये है कि वो दारू पी के हुँ, हम अपने ही जात के बकचोदों को वोट दे देते हैं। चाहे वो जैसा भी आदमी हो। बकचोदर है सर वो, लेकिन हम वोट दे दिए उसको।